एक तरफ बैरियर टाउन लाहौर, एक तरफ लेक सिटी। बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी के सामने रिंग रोड, अड्डा प्लॉट और रायवन रोड से 2 मिनट की ड्राइव के ऊपर बनने जा रहे हैं वाटरफॉल टावर, वो भी 2.5 साल के इंस्टॉलमेंट प्लान के ऊपर, जहां पर आपको सिर्फ 10% से बुकिंग करवाई जा रही है और दिया जा रहा है आपको ऐसा खूबसूरत सा लग्जरी अपार्टमेंट जिसके ऊपर आपको मिलता है एक पैसिव रेंटल इनकम और इसी के साथ आप हासिल कर सकते हैं एक अच्छा प्रॉफिट गेन ऑन योर प्रॉपर्टी। तो देर किस बात की, अभी दिए गए नंबर पर रब्ता करें और अपने अपार्टमेंट की बुकिंग करवाएं। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।